आप कहाँ से? मैं तो ये तो है मथुरा में, गुजरात रहता हूँ 20-25 साल। आप गुजरात रहती हैं? हाँ हाँ। तो इन्हें ये बीमारी कब से थी? ये 10-12 साल हो गए। 10-12 साल हो गए। हाँ 10-12। पहले भैंसा कहती हूँ, भैंस कहती तुम पे पहले 10-15 भैंस थी। 10-15 भैंस। जब ये बीमार पड़ गई तो क्या छोड़ दी? तो सभी चली गई, अभी एक बच्ची है पहले। एक बच्ची है, इन्हें बस ये दूध पीती रहे और चलती रहे। हाँ बस इसीलिए ये बता, हमने आपका इलाज किया है, जैसे 10-12 साल पुरानी बीमारी, बता क्या क्या थी तुम्हें? यही पुल पे मतलब यहाँ पूरा सिर में जान या में साइड में पूरी में पूरे में था, मतलब यहाँ से लेकर पूरे में? हाँ पूरी में है ना? हाँ। सर में बड़ा कर रहा दर्द रहता वो तो यहाँ दर्द रही, इतनी सूजन आ जाए इसमें आँख में। देहरादून तक, बरेली हाँ करण में और कान में एम्स, दिल्ली, आगरा, कोई सब जगह जयपुर तक दिखा रहा है, कोई बाकी नहीं छोड़ा। कहीं नहीं छोड़ा। मतलब कहीं तुम्हें कोई आराम नहीं मिला? ना मिला। दवा खा लेती होगी तो आराम दवाई खा ले, मथुरा की आगरा की भी दवाई खा ले, दवा तो चालू नहीं चालू है, जब दवाई खत्म होती फिर पूना में तो आराम ही ना मिले। आराम ही ना मिला। हाँ ऑपरेशन का बोला, फिर हमने 10-5 ऑपरेशन बोला, जहाँ के दिखा ऑपरेशन बोले सब ऑपरेशन बोल रहे। हमने ना बोला तुम्हारा, है ना? अच्छा ये बताओ, पैसा कितना खर्च कर दिया होगा? तो ऐसा तो कोई पता ना, कोई गिनती तो भैंसी चली 12-14। हाँ मतलब भैंसी बेच दी थी, जो कमाई हुई खत्म होगी तो मेरा पैसा ना ना, भैंस तो मजबूरी के हिसाब से नहीं बेची। अच्छा। तो करने वाला कोई नहीं था ना। नहीं, जब उनका दूध बिकता है या मतलब तो उसका फायदा नहीं होता 14। वो भी तो एक लॉस हुआ आपका। हाँ लॉस हुआ, वो भी नुकसान हुआ। फिर ये तुम्हें टेंशन देती रहती गुजरात में? हाँ गुजरात में। गुजरात में देखी ना आपको वहाँ पे जब गया मैंने गुजरात में देखा था आपको, असलियत में अलीगढ़ में आराम, अलीगढ़ देखा। हाँ जैसे बाहर के आदमी आ रहे हैं कि ये तो अलीगढ़ तो अपने घर में है। घर में तो ये बता, तुमने पूरा विश्वास के साथ में आए? हाँ विश्वास लिया। आप बैठ के तो गई? पहले ऐसे नहीं उठा जाता था इस पे। आप कोई परेशानी है? ना परेशानी, या कोई दर्द है? दर्द हल्का इतना ना है। मामूली सा? हाँ हाँ। अच्छा, और ये यहाँ में ना है, इतना ना है। अभी है इसमें भी? हाँ है तो अभी है। कम है। अभी रुक जाए आपको 1 मिनट अंदर। ये बताओ, अब देखो जैसे दर्द बता रही थी, अब तो ना कहीं? अब ना दर्द, अब ना बिल्कुल भी नहीं है। कमर में बिल्कुल सही है। बिल्कुल सही है। हाँ। अब तो हंसी आ गई, अच्छा सारे काम कर सकते हैं। अभी करने में बिना ऐसे रहने का अच्छा करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। हाँ सही है। आपको घुटने उठने में कहीं दर्द तो ना? घुटना ना है, बढ़िया। घुटना में था ना। और लोग ट्रीटमेंट ले सकते हैं? और लोग ले सकते हैं? और लोग इलाज ले सकते हैं? हाँ ले सकते हैं इंशाल्लाह। बता के तुम्हारे क्यों सही है, तुम बैठ के दूध काटती होगी। हाँ हाँ। उससे घुटने ठीक रहते हैं, जो नीचे बैठता रहता है उसके घुटने ठीक रहते हैं। हाँ। जो डॉक्टर मना करते थे ना कि सीढ़ी नहीं चढ़ना, ऐसे नीचे की मत मना कर दिए, नीचे मत डॉक्टर ने मना बैठना, कैसे इंग्लिश सीट इस्तेमाल करना। कूट जोड़ के मत बैठना। हाँ, उनकी बॉडी खराब हो जाती है, समझी? उनकी बॉडी बेकार हो जाती है। तुम सारे काम करना जो तुम्हारी मर्जी चाहे। अच्छा ठीक है? हाँ, जो मर्जी चाहे वो काम करना। ठीक। पेट देखना, पेट मुला हाँ मुला, सर हल्का होगा? हाँ सर का बहुत हल्का होगा। बहुत हल्का होगा। बस चल नहीं कैमरा। आप क्या कहेंगे सर? देखो आप क्या कहेंगे सर? मैं कह रहा हूँ जितना हो सको इतना इधर ही आओ, डॉक्टरों के पास कुछ भी नहीं रखा है। हम खुद गुजरात से आया हूँ। पहले कहीं और जाने की सोच रहे क्या? पहले हमने कोई बताता, कोई कहीं फिर हमने अपने विश्वास से मैं गुजरात में देखता था रात के टाइम। क्या कितने महीने पहले देखा था? 4-5 महीने पहले। 4-5 महीने पहले उनसे भी गया था तुमने? उनसे भी बहुत बोला था, कोई नहीं आता। इस चक्कर में नारी ने इतनी जगह तो दिखा दिया हमने, कौन सी सही हुई? हाँ कुछ ऐसे भी विश्वास बैठा था। इसी वजह गांव में भी आने, हमारी बहन तो आती अभी फिलहाल, तो क्या जाने में वैसी मामला गड़बड़ हो गया जिस वजह से नहीं आ पाएगी। ये आएंगे 2-3 दिन के बाद। चलो हाँ काम करें।